दोस्तों आज हम बात करेंगे सर्दी के मौसम पर। सर्दी का मौसम आते ही जुखाम, बुखार आदि होना आम सी बात हो गई है। इस जुखाम बुखार पर दवाइयों का असर भी कम होता है। इसके लिए घरेलू नुस्खे ही काम आते हैं, जैसे दादी या नानी के नुस्खे। अदरक वाली चाय पी लो, तुलसी की पत्ती खा लो, काढ़ा बना लो, वगैरह वगैरह। आपको बताते हैं ऐसे ही कुछ आसान उपाय जिनसे सर्दी जुखाम से चंद घंटों में निजात पा सकते हैं। हल्दी वाला दूध पीजिए। गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी जुखाम में फ़ायदा होता है। हल्दी में होने वाले एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल से सर्दी जुखाम जल्दी ठीक हो जाता है। दोस्तों अब मैं आपको अदरक की चाय के बारे में बताती हूँ, जो कि बहुत ही गुणकारी है। सर्दी जुकाम में अदरक की चाय पीजिए, इससे तुरंत राहत महसूस होती है। सर्दी जुकाम या फिर यदि फ्लू हो जाए तो ताज़ा अदरक को बिल्कुल बारीक कर लें और उसमें 1 कप गर्म पानी या दूध मिलाएं। उसे कुछ देर तक उबलने दीजिए और फिर पीजिए। यह नुस्खा आपको सर्दी जुकाम से राहत दिलाएगा और बहुत जल्दी असर करेगा। अदरक को गैस पर भूनकर खाने से भी सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। नींबू और शहद के इस्तेमाल से सर्दी और जुकाम में फ़ायदा होता है। इसके लिए 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू का रस मिलाएं और 1 गिलास गुनगुने पानी या फिर गर्म दूध में मिलाकर पीजिए। इससे काफ़ी लाभ मिलेगा। अब अगर बात करें लहसुन की, तो ये भी बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। इसमें एलिसिन होता है जो सर्दी जुकाम से आपको राहत देता है। लहसुन की 5 कलियों को घी में भूनकर खाएं। ऐसा 1-2 बार करने से जुकाम में आराम मिल जाएगा। तुलसी और अदरक खाने से भी सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। 1 कप गर्म पानी में तुलसी की 5-7 पत्तियां डालें, उसमें अदरक के 1 टुकड़े को भी डाल दें। जब पानी बिल्कुल आधा रह जाए तो इसे आप धीरे धीरे पिएं। यह नुस्खा बच्चों के साथ बड़ों को भी सर्दी जुकाम में राहत दिलाने के लिए असरदार होता है। सर्दी जुकाम होने पर डॉक्टर के पास भागने से पहले एक बार घरेलू नुस्खे ज़रूर अपनाएं, क्योंकि घरेलू नुस्खे से शरीर को कोई नुकसान नहीं होता है, जबकि दवाइयाँ शरीर को फ़ायदा पहुंचाती हैं मगर शरीर को अपना आदी भी बना लेती हैं। इसलिए घरेलू नुस्खों पर ज़्यादा ध्यान दें।